जब भी कोई पार्सल आता है ना तो उसके मिलने की खुशी तो यार बहुत ही ज़्यादा होती है, जबकि हमें पता होता है कि हमने क्या ही ऑर्डर किया है, राइट? और उसके साथ में ना अगर आपको फ्री गिफ्ट्स आने लग जाए तो भाई सोने पे सुहागा ही हो जाता है। ऐसे ही कुछ मेरे साथ भी हुआ है। मैंने भी यहाँ से नायका से ऑर्डर किया था, जो कि इसमें मुझे फ्री गिफ्ट्स आइटम मिले हैं। वो क्या मिले हैं चलो देखते हैं। फर्स्ट मैंने यहाँ पे की है ऑर्डर डर्माको की ये सनस्क्रीन स्टिक, जो कि बहुत ही ज़्यादा वायरल हो रही थी। तो हम कैसे पीछे रह सकते हैं यार, देखने में बड़ी मस्त लग रही थी, एकदम लग्जूरियस फील दे रही थी। उसके साथ में मुझे जो फ्री मिला है वो है नाइसिनामाइड का सीरम यार। पूरी बॉटल यहाँ पर मुझे फ्री मिली है, साथ में ड्रॉपर भी है, आराम से आप लगा सकते हो। और सीरम तो लगाना बनता ही है ना अगर आप सनस्क्रीन स्टिक का यूज़ करोगे। और इसी का पार्ट 1 देखना है, जिसमें कि मुझे बहुत सारे और एक्स्ट्रा गिफ्ट्स मिले हैं, वो भी नायका की तरफ से। तो जल्दी से अभी जाके देखो, वॉच नाउ।